सावधान ओडिशा पुणी आसुछि बड़ वर्षा वर्षा को नहीं सूचना रखिला विभाग उपकूल में पुणी बर्षिब लघुचाप संभावना थिबा कहुछि सारा राज्य को पुणी आग को प्रबल वर्षा जारी रहिबो गोटे लघुचाप न जाणु पुणी एक लघुचाप आसिबार संभावना थिबारु राज्य को बड़ वर्षार सूचना रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सारा राज्य में पुणी थरे लागि रहिबो प्रबल अति प्रबल वर्षा बन्या परिस्थिति सृष्टि हेबा भूस्खलन भली संभावना आग को पुणी थरे देखिबा पाई मिलिबो एनै विभाग पक्षरु हाई अलर्ट जारी हेबा राज्य में आजिठु कालबैशाखी प्रभाव में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपातर संभावना रही उपकूल में तुहाकु तुहा वर्षा सांग को बिजुली घड़घड़ी और 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा नहीं सूचना रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तेज जानतु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट आईएमडी तरफ वर्षा को नहीं कौन नुआ रिपोर्ट जारी होगा लघुचाप केवे सृष्टि होची यार प्रभाव में ओडिशार केउ सब जिला मानक आग को प्रबल वर्षा जारी रहिबो राज्य में केबेठारु वर्षा आरंभ होगा नहीं सूचना रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु चैनल को सब्सक्राइब कर शेयर करंतु ए सहित फेसबुक रे देखले पेज को फॉलो लाइक शेयर कमेंट्स आपण मैंने केउ सब जिलू देखुं निश्चय कमेंट बॉक्स में जनातु तो भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी जारी सूचना अनुसार बंगोपसागर में पुणी एक लघुचाप दाना बांधिबार संभावना रही लघुचाप भीषण रूप नेबार संभावना थिबा एबेठु आकलन कर यार प्रभाव जो ओडिशा रे जारी रहिबो पुणी प्रबल वर्षा एपटे 4 तारिख ठू बढ़ुची वर्षार परिमाण 3 तारिख ठू राज्यर दक्षिण समेत उपकूल ओडिशा रे वर्षा प्रभाव जारी रहिबार संभावना थिबा कुआଯାଉଛି 2 तारिख बेलू प्रबल वर्षा को दृष्टि रखी मयूरभंज केउझर को सतर्क रहा कुआଯାଉଛି 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर मध्य वर्षार चेतावनी रखी विभाग येलो वार्निंग सह सतर्क रहा विभाग परामर्श दी जाइए 3 ରୁ 4 तारिख बेलू दक्षिण ओडिशा रे बढ़िबो वर्षार परिमाण संग वर्षा विस्तृति येलो वार्निंग नहीं 4ଟି जिला विशेषकर गजपति रायगड़ा कलाहांडी और नवरंगपुर जिला को सतर्क रहा कुआଯାଉଛି 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर मध्य वर्षा सह पुणी थे बन्या परिस्थिति सृष्टि होबार संभावना थिबा कुआଯାଉଥିବା बेले आसंता 24 घंटा पाई समुद्र अशांत रहिबो एणु मत्स्यजीवी मानकु समुद्र को प्रवेश निषेध नहीं कुआଯାଉଛି सहित राज्य में कालबैशाखी प्रभाव में आज भी बिजुली घड़घड़ी सह हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा सांगक तुहाकु तुहा वर्षा और अनेक स्थान में घूर्णिझड़ देखा मिल एने 17 जिला को येलो वार्निंग देछि विभाग विशेषकर केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति कलाहांडी रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी और नवरंगपुर जिले में देखा मिल बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात अनेक स्थान में घूर्णिझड़ संभावना रही 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार सूचना रखी आंचलिक पाणीपाग केन्द्र और हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा केतेक स्थान में हेबा तुहाकु तुहा वर्षा उपकूल जिला विशेषकर बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी और यार पार्श्ववर्ती जिला गुड़िक देखा मिल पारे बोली सूचना रखी आंचलिक पाणीपाग केन्द्र एपटे आसंता काली मध्य राज्य में यह स्थिति देखा मिल बिजुली घड़घड़ी वज्रपात नहीं उपकूल 13 जिला को सतर्क रहा कुआଯାଉଛି मौसुमी सक्रिय होइछि तेणु मौसुमी प्रभाव में तुहाकु तुहा वर्षा लगी रहिबो बिजुली घड़घड़ी वज्रपात नहीं केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा सह जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति को सतर्क कराइला पाणीपाग केन्द्र 24 घंटा मध्य समस्त जिला मानक प्रबल वर्षा लगी रहिबो 31 तारिख सतर्क रहा कुआଯାଉଛି।